आज मैं डायरेक्ट ग्लास पेंटिंग कर रहा हूँ। मुझे नहीं पता ये कैसा बनेगा, क्योंकि मैं इसे बिना आउटलाइन के ही ड्रॉ कर रहा हूँ। तो अभी हमें ऐसा लग रहा है कि इसमें कुछ ना कुछ गलती तो हमसे जरूर हो जाएगा, लेकिन कोई बात नहीं, देखता हूँ कि कैसा बनता है। और इसमें अपने मन से मैंने कलर को यूज किया है, मतलब जो मन में आया वही मैंने कर दिया। तो अब आप इसी से अंदाजा लगा सकते हो कि हमसे कैसा बनने वाला है। और गाइस, कुछ हमारे सब्सक्राइबर का ऐसा कमेंट आता है कि आप पेपर में ड्रॉ क्यों नहीं करते। तो पहले मैं करता था, आप मेरे चैनल पे जाओ और ओल्ड वीडियोस को देखो, जितना भी ड्राइंग होगा सब पेपर में ही होगा। और मुझे एक कमेंट आए थे कि आप पेपर में 3D हार्ट बनाओ, तो आप बोलो तो मैं अपलोड कर दूं। मैंने आपके लिए बना के रखा है, बस आप 10 कमेंट करो कि हाँ अपलोड करो, तो मैं अभी तुरंत अपलोड कर दूंगा। और हाँ, इस वीडियो को लाइक करना भूलना नहीं, कर देना। और आप अभी इतना अच्छा सपोर्ट कर रहे हो कि मेरे हर एक वीडियो पे 1K के आसपास लाइक हो ही जा रहा है। तो थैंक यू और थैंक यू सो मच, बिना बोले सब्सक्राइब करते हो।